सबसे पहले आप ये साउंड सुनें, ये कल्टस 2010 मॉडल है जिसका इसके अंदर बहुत ज़्यादा बैड एक साउंड आ रहा है, वो मैं आपको क्लियर करके चेक करवाता हूँ। इसके अंदर जो इसके रेजोनेटर के अंदर जो फ़िल्टर है वो टूट जाने की वजह से इसकी प्लेटें अंदर से एक तो इरिटेटेड आवाज़ कर रही थी, दूसरा गाड़ी का बहुत ज़्यादा साउंड एक्स्ट्रा हो गया था। इसका अगर मैं फ़िल्टर दिखाऊं तो ये फ़िल्टर अंदर से टूटे हुए हैं। इसके अलावा इसके अंदर जो पाइपिंग है वो बिल्कुल गल चुकी है, जिसको रिप्लेस करके हम इसमें अपनी इसकी पॉपुलर की डोल के इंस्टॉल कर रहे हैं। ये रेजोनेटर जो मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ इसकी 1 ईयर की 100% गारंटी है। अगर किसी किस्म का भी कोई मसला होता है तो उसका मैं ज़िम्मेदार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 2000 सेल्सियस पे इसको वेल्डिंग किया जा रहा है, गैस वेल्डिंग की तरह। अगर आपको भी अपनी गाड़ी से रिलेटेड कोई साइलेंसर या कैटालिटिक कन्वर्टर का काम है तो आप मेरे दिए गए नंबर पर रब्ता करें। मेरे पास चाइना, काबली, ताइवान तमाम गाड़ियों में कैटालिटिक और साइलेंसर दस्तयाब हैं। सबसे लास्ट में इसका आपको मैं मुकम्मल हो करके साउंड चेक करवाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी बिल्कुल एक्यूरेट हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक लाजमी कर दें।